सो हेलो गाइस, वेलकम बैक। अब बहुत दिनों बाद एक नए फार्म पे आए हम लोग और जो बन के कंप्लीट हो चुका है। हमारे ही फार्म के एक नियरेस्ट प्लेस है रसूलपुर, ठीक है। ये ज़िला लखीमपुर खीरी में आता है। तो वहाँ पे एक नया फार्म बन के तैयार हुआ है, जो कि हमारे पीछे आप देख सकते हैं। अभी थोड़ा सा काम बाकी भी है, तो ये रेडी है बिल्कुल बच्चा डालने के लिए। आई थिंक एक हफ्ता या 10 दिन में इसमें बच्चा डाल सकेंगे हम लोग। तो इनका जो ओनर है, इनके जो ओनर हैं मिस्टर सलमान खान, तो हम आपको उनसे मिलवाएंगे और आपको पूरी बातचीत का उनके साथ में आपको फार्म का जो है जायज़ा दिलवाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये है हमारे सलमान भाई, ठीक है। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे बुद्धा फार्मिंग, ठीक है। और आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आपका इतना बड़ा सेटअप बनके तैयार हुआ है। लगभग ये 16-17 हज़ार बच्चों का फार्म है, ठीक है। अब हम आपको इसके बारे में बताएंगे और सलमान भाई से जानने की कोशिश करेंगे कि क्या बेसिकली इन्होंने किस तरीके से इन चीज़ों को कलेक्ट किया है, किस तरीके से चीज़ों को लगवाया है, कहाँ से चीज़ों को ख़रीदा है, कहाँ से लेके आए हैं, ठीक है, कैसे परचेज किया है, वो सारी चीज़ें जानकारी देंगे हम आपको। और क्या क्या चैलेंजेस आए इसके पीछे वो सब हम बताएंगे आपको। तो चलिए अंदर की तरफ चलते हैं, फार्म के अंदर। पहले फार्म विजिट कराते हैं आपको। तो हम फार्म की बैक साइड आ चुके हैं। उससे पहले कि हम आगे की प्रोसीडिंग करें, तो हम आपको सलमान भाई के बारे में कुछ बताना चाहेंगे, या सलमान भाई खुद अपने बारे में कुछ बताना चाहेंगे? कोई बताने की जरूरत नहीं, हम आप कुछ अपना है आपकी तरह छोटा इंट्रोडक्शन दे दीजिए आप अपना। बस मेरा नाम सलमान खान है। ये जिला लखीमपुर खीरी का गोला तहसील का गांव रसूलपुर है, वहाँ पे हमारा फार्म है। ये पहले से हम ओपन सेट में फार्मिंग कर रहे थे। अब हमारा ईसी हाउस भी एक रेडी है, तकरीबन हफ्ता 10 दिन का काम बाकी है इसमें, और सारी चीज़ें मुकम्मल हो चुकी हैं। पहले ये ओपन फार्मिंग करते थे, उसके फार्म बगल में है, उसका भी मैं आपको दिखा दूंगा। लगभग वो आपको जो वीडियो का इनिशियल पार्ट है उसमें दिखाई दिया होगा, वो आपको देख चुके होंगे। तो वो पहले कितने फार्म थे? 6 फार्म थे, माशाल्लाह 6 फार्म थे पहले। अब ये 7वां फार्म है, वो चल रहे हैं, ऑलरेडी रनिंग में है, वो ओपन है। ये हमारा इसी शेड, पहला इसी शेड बना है, और जो कि काफ़ी खूबसूरत बनाया आपने शेड को। ये आपके सहयोग से हुआ है, जानने की कोशिश करते हैं। तो आपके कितने फैन लगे हुए हैं? ये 8 फैन लगे हुए हैं। 8 फैन लगे हुए हैं, 8 फैन। ये कितनी लंबाई है टोटल इसकी? इसकी लंबाई है 308 फीट लंबाई है, 45 फीट चौड़ाई है। 45 फीट चौड़ा है और 308 फीट लंबा है जी। ये अच्छा, ये फैन लगाने का क्या मकसद है आपका? एक वो जो फैन आता है बॉक्स फैन, जिसमें 5 पर होते हैं, वो 18 का होता है उसका पर वगैरह, इसमें उसमें क्या फ़र्क है? इसमें उसमें क्या फ़र्क है? अभी तक का जो हमारा एक्सपीरियंस है, लोगों से पूछा, आपसे भी पता किया, तो लोगों से सबसे पता होने के बाद लेटेस्ट अपडेट वर्जन में ये चल रहा है आजकल, और ये सबसे अच्छा रिजल्ट है। और इसमें फैन फाइबर के हैं इसमें, उससे क्या है, वोल्टेज के ऊपर असर कम पड़ता है, उस वजह से भी ये चीज़ें अच्छा है। मैं बताता हूँ इसके बारे में थोड़ा सा। इस फैन के बारे में ये है कि इसके आरपीएम ज़्यादा है। इसका वजह ये है क्योंकि इसके लोड कम है, इसके पर की वजह, इसके पर पे लोड कम है, तो इसकी वजह से इसके आरपीएम ज़्यादा है। इसका मोटर भी थोड़ा सा हैवी है आरपीएम के मामले में, बाकी इससे कोई लोड हैवी नहीं है। एक बहुत अच्छी बात इसमें ये है, अक्सर आपने देखा होगा जब फैन जब ये स्टार्ट होते हैं, जो इसी फार्म वाले हैं वो जानते होंगे इस बात को, कोई फैन स्टार्ट होता है तो एकदम जनरेटर बैठने लगता है, ठीक है। बट इसके अगर 8 फैन अगर आपके एक साथ चलते हैं ना, तो भी जनरेटर पे कोई असर नहीं आता है। ये बिल्कुल ऐसा लगता है कि खाली बस मोटर घूमे, इतना लोड है इसके ऊपर। तो इसी वजह से इसका मतलब सकिंग पावर, जो मतलब सक करता है हवा को पीछे से, वो बहुत अच्छा करता है, क्योंकि इसके आरपीएम ज़्यादा है। तो अब ये भी कहा जाता है कि वो 3 फैन, ये 2 फैन एक बराबर है। तो इसलिए अगर कमेंट में ये भी लोग कहेंगे कि इसमें फ़ैन कम डाले हैं, लेकिन इसकी फ़ैन की आरपीएम ज़्यादा होने की वजह से इसमें फ़ैन कम रखे गए हैं एक्चुअली, क्योंकि इतना काफ़ी है, ये लोड इतने में ही पूरा अपना काम कर देगा। नाइस फिटिंग, ये देखिए किस तरीके से खूबसूरती से बिल्कुल मतलब एक सिस्टमेटिक तरीके से बिल्कुल एकदम पाइपिंग की गई है, उसके अंदर वायर डाला गया है, ठीक है। और सारी चीज़ें देखिए बिल्कुल सिस्टम से हैं, कोई भी चीज़ ओपन नहीं है, कोई भी वायर ओपन नहीं है। ये होती है एक अच्छे मिस्त्री यानी अच्छे कारीगर की पहचान, जो बिल्कुल एकदम सिस्टमेटिक तरीके से सब कुछ क्लोज किया हुआ है। तो सलमान भाई, ये इनकी ये मोटर ये है कि ये है हमारी फीडिंग लाइन, ठीक है। ये फीडिंग लाइन है, बढ़िया पावर में मोटर दिया हुआ है। फीडिंग लाइन में जो हमने अपने लास्ट फार्म में जो फीडर लगवाए हैं, वो ये फीडर्स हैं। एक सबसे खूबसूरत बात इसकी बताता हूँ मैं, जो मेरा मतलब एक्सपीरियंस है इसके साथ में। खूबसूरत बात ये है कि इन फीडर्स के अंदर
भूसी नहीं आती। भूसी आने का मतलब ये है जी। कि जब बच्चा छोटा आता है तो नौमान भाई जानते होंगे एक्चुअली इस चीज़ को। आ जाइए आप, आ जाइए। अरे आप शर्माना क्या, नौमान भाई आ जाइए। हैं? ये हमारे नौमान भाई हैं, ये पूरा ये सलमान भाई के बड़े भाई हैं। ये इस मतलब सारे फार्म का जो भी मैनेजमेंट है इन्हीं के अंडर रहता है पूरा, तो मोस्टली यही देखते हैं सब कुछ, ठीक है। और बाहर के काम सलमान भाई देखते हैं कि बाहर से क्या चीज़ें लानी है, कहाँ से परचेज करनी है, वो सलमान भाई देखते हैं। ये चीज़ है। इसमें एक खूबसूरत बात बताते हैं, जो आप कभी भी जो फीडर लगाते थे नीचे ज़मीन में, उसमें आपने देखा होगा जो छोटा फीडर था, जो जंबो फीडर लगाते हैं हम लोग छोटे वाले, उसमें जो है वो आपके फीडर्स में भूसी आती थी, है ना। उस मतलब बच्चा जब छोटा होता है तो उसके पैरों में जो भूसी चिपकती है वो अंदर जाता है तो भूसी पूरी लेके जाता है। लेकिन इसमें ये शिकायत नहीं मिलेगी। ये हमारे दोनों फीडर्स में शिकायत है, जो पिछले 2 फार्म बने थे उनमें दोनों में थी, लेकिन इसमें ये खास बात है, बल्कि ये उससे ज़्यादा ओपन है। विशेष बात ये है ये उससे ज़्यादा ओपन है फीडर्स, लेकिन उसमें भूसी की शिकायत नहीं आएगी आपको। ये निपल लाइन है जो कि हमने मतलब अपने 2 फार्म में लगवाई है। इसका वही ग्रो माइक का निप्पल है, ठीक है। ये ग्रो माइक का निप्पल है, वही सेम लाइन है जो हमारे में लगी हुई है। तो ऑलमोस्ट सिमिलर ही फॉर्म है जो हमारा तीसरा वाला फॉर्म बना है, और उसका ऑलमोस्ट ये कॉपी है। देखिए हम लोगों ने मिलके मतलब तीनों फॉर्म का जो निचोड़ निकाला है वो उसमें यही था कि ये वाला फॉर्म जो है इसका जो भी इक्विपमेंट लगा है वो परफेक्ट है। तो हम लोग उसी तरीके से पूरा प्लान किए हैं। यह हमारे भाई की तरह एक्चुअली हम लोग आपस में सारी सलाह करके ही काम किए हैं। बिना मशवरा कोई काम नहीं होता। बैक साइड देखोगे तो हमने वॉल जो है लगभग 2.5 फीट ना, नहीं 3 फीट, लगभग 3 फीट की वॉल दी हुई है। उसके बाद में उसके ऊपर जाली दी हुई है, ठीक है। और पीछे साइड में जो है पर्दा दिया हुआ है इन केस ऑफ इमरजेंसी। अगेन ये स्ट्रक्चर बस इसी के लिए सबसे बेहतर है कि इन केस ऑफ इमरजेंसी कभी भी हमारी शॉर्ट सर्किट होता है या कुछ भी होता है तो इससे बढ़िया सोल्यूशन नहीं है हमारे पास किसी भी इसी फार्म के लिए कि हम बस पर्दा डाउन कर दें जब तक, हाँ, जब तक हमारे लिए मतलब जो हमारा प्रॉब्लम आई है वो जब तक सॉल्व होगी, जब तक के लिए पर्दा डाउन रखेंगे और अपना काम करके अपना पर्दा बंद कर देंगे। ये अक्सर पूरे बंद फार्म में, जैसे कि हमारा आपका दूसरा वाला फार्म देखोगे पूरा बंद है, उसमें इस चीज़ का ऑप्शन नहीं है। अगर शॉर्ट सर्किट हुआ तो हम बड़ा नुकसान उठाएंगे, ठीक है। तो वॉल्स होने का ये बड़ा निगेटिव पॉइंट है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग अब क्या कर रहे हैं कि हमारे जो दूसरा तीसरा वाला फॉर्म बना वो भी आपने देखा कि उसमें आधी वॉल आधी जाली करवा दी, और दूसरे वाले फर्स्ट वाले फॉर्म में भी हमने ये चीज़ कन्वर्ट करा दी है, आधे में वॉल करा दी है। और कारण बताइए, वॉल किस लिए कराना जरूरी है? अच्छा, उसका भी कारण। हाँ, एक तो जब ठंड होती ना, ठंड में एक मेन कंसर्न ये निकल के आता है, बच्चे की डायरेक्ट ठंडी हवा नहीं लगनी चाहिए। हम क्या करते हैं, मतलब ठंड में मोस्टली हम पंखा नहीं चला सकते, क्योंकि उसका एक बड़ा रीज़न ये होता है कि इसी फॉर्म में एक बड़ा चैलेंज हम लोग ये फेस करते हैं कि अगर पंखा आपने चला दिया, ठीक है, तो क्या होता है कि आगे की तरफ बहुत ठंडा हो जाता है और पीछे की तरफ गर्म हो जाता है। उसका रीजन है कि वो जब तक सक करके आगे की तरफ लेके आता है और फैन अगर हमारा ऑटोमेटिक में पड़ा हुआ तो बंद हो जाता है, राइट। तो उसमें एक दिक्कत ये आती है कि पीछे तो ठीक रहता है टेम्परेचर, तो आगे हमेशा ठंडा रहता है। तो आगे के बच्चे की ग्रोथ जो है इसके नहीं, कूलिंग पैड नहीं, क्योंकि हवा का सक्शन जो है वो आगे से ही होता है, राइट। तो कूलिंग पैड चलते ही नहीं, हम लोग बंद करके रखते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ठंडक हमारी आगे ही रहेगी। तो हम उसमें क्या करते हैं, जब छोटा बच्चा होता है तो मोस्टली ये करते हैं कि हम लोग पर्दा हल्का सा डाउन रखते हैं, ठीक है, हल्का सा डाउन रखते हैं। अगर ज़रूरत पड़ती कभी कभी पर्दा ज़्यादा डाउन रखते हैं। ज़्यादा डाउन में अब अचानक जैसे आज का मौसम हो रखा है, राइट, ये अगर ठंड में मौसम बना एकदम जैसे एक बैलेंस मौसम है, अगर बाई चांस अचानक से ठंडी हुई, अचानक से बारिश आ गई, एकदम हवा चल गई कस के, वो हमारे हाथ में तो है नहीं, हम बाहर बैठे हुए हैं, हवा एकदम बनी हो चल गई सड़क से, तो उस समय क्या होता है, हवा जो है डायरेक्ट टच करती है बच्चों को, वो बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर देती है। हाँ, वो नुकसान कर देती है। तो इस वजह से हम कहते हैं कि थोड़ी हाइट पे वॉल्स को रखो। ये इमरजेंसी है, इसी फॉर्म का सिंपल सा ये केस है कि ये सब इमरजेंसी के लिए ही लगाया गया है, जो भी चीज़ें हैं। हम अक्सर भी वो होता है ना, हाँ, धूप का भी, मतलब अच्छा, ये बड़ा अच्छा कंसर्न रेज किया आपने धूप का। पूरी तरीके से बंद फॉर्म में कुछ पैरासाइट्स ऐसे होते हैं जो धूप से मर जाते हैं, लेकिन पूरी तरीके से बंद फॉर्म में ये चीज़ कभी नहीं आएगी आपके में, ठीक है। हमेशा आपको इस चीज़ का चैलेंज फेस करना पड़ेगा कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो डायरेक्ट सनलाइट मिलने की वजह से वो ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन बंद फॉर्म में ये चीज़ नहीं आ पाएगी, ठीक है। तो एक बड़ा बेनिफिट जाली का ये भी है कि लगाने का। नुकसान के उसे देखें तो एक नुकसान है
कि हवा की लीकेज पूरी तरीके से बंद नहीं हो पाती है, जिसकी वजह से गर्मियों में, खास तौर से गर्मियों में यहाँ मोस्टली एक लॉट होती है इस तरीके की, जैसे मई जून की जो लॉट हम डालते हैं वहाँ पे आगे ये चीज ये कंसर्न आता है कि हम मतलब इसको मतलब पूरी तरीके से ठंडा नहीं कर पाते हैं, बहुत ठंडा नहीं कर पाते हैं चाहे जितनी कोशिश कर लें, लेकिन वो हम लोगों के लिए एक्सेप्टेड होता है कि मतलब ओपन से ज़्यादा बेहतर है कि हम इसमें आ गए हैं, एटलीस्ट हम लॉट को अच्छे से बचा के वहाँ तक ले जा पाते हैं। अच्छी ग्रोथ नहीं मिल पाती है वो एक अलग बात है, क्योंकि नेचर पे बहुत डिपेंड करता है, ये पूरा एसी फॉर्म भी या ओपन फॉर्म हो जो भी हो, नेचर पे बहुत डिपेंड करेगा। अब नेचर में 48 डिग्री टेम्परेचर होगा, आप कितना कम कर लोगे? 8-10 डिग्री, ठीक है, 10 डिग्री तो कम हो जाता है, उससे नीचे नहीं जा सकते, ठीक है। तो इस तरीके से अच्छा, हमने सुना है ये इंसुलेशन आप खुद बनवाते हैं? हाँ, इंसुलेशन ये हमारे अपने दोस्त की है और इसकी फैक्ट्री सुने आप भी इसका कांटेक्ट लेते हैं? हमने कई लोगों को दिलवाया है। हाँ, मतलब सुने काफी अच्छा रेट आपका है इसका, क्योंकि मैं तो ठग गया सर, मैं ठग गया सर। 12 mm, ये 4 mm पड़ी है सर, 4 mm लगी और ये 12 mm की लगी हुई। 4 mm हमारी 56 रुपए स्क्वायर मीटर के हिसाब से लग के आई है सर, आपको बहुत और महंगी आपकी पड़ी। लगभग इतने में ही 56 रुपए में ही शायद ना 12 mm की पड़ के आई। 12 mm की पड़ी। मुबारक हो सर आप तो, और शायद आपने दिलवाई है यहाँ लोकल में, राइट? हाँ बिल्कुल। नहीं, हम आपका नंबर शेयर कर देंगे उस पर, अगर इंसुलेशन किसी को चाहिए हो तो भाई से कांटेक्ट कर ले भाई। अब मुझे भी चाहिए होगी, मैं भी नहीं से कांटेक्ट करूंगा, सीधी बात है, ठीक है। तो ये इंसुलेशन बहुत अच्छी लगाई इन्होंने, 12 mm की इंसुलेशन। ये देखिए आप, थिकनेस देखिए इसकी, दिखाइए जरा। और ओरिजिनल की गारंटी है इसमें। ये देखिए ओरिजिनल क्या सर, सामने दिख रहा है मटेरियल, बिल्कुल ओरिजिनल का क्या है इसमें, कोई भी बहुत अच्छा है। इसमें आग लगा के देख ले, हाँ, बिल्कुल आग नहीं लगेगी। बिल्कुल बिल्कुल, ये एल्युमिनियम फॉइल होती है एक्चुअली, इस वजह से उसमें आग नहीं लगती, ये बहुत अच्छा है। अच्छा, तो ये मतलब लाइटिंग में कितने बल्ब दिए हुए आपने? तो 45 फुट में 4 बल्ब दिए, 120 बल्ब हैं। नहीं मतलब ये एक लाइन में 4 बल्ब है, लाइन 4 दिए, बहुत अच्छा। एक्स्ट्रा भी बीच में दिए गए। अच्छा, 5 भी दे दिए कहीं पे? अरे बहुत बढ़िया। एक्स्ट्रा इमरजेंसी में वो अलग से उनका वो कनेक्शन दे रहे हैं। अच्छा जी, तो ये तो एक कॉमन लाइन हो गई, इससे अलावा भी हम एक लाइन दे रहे हैं जो इमरजेंसी में जरूरत हो। अच्छा, ये मतलब सामान वगैरह वहीं जहाँ हमने लिया था वहीं से आपने लिया शायद? हाँ, वहीं आई थिंक सो। तो काफी रेट का डिफरेंस रहा है और अदर कंपनियों के मुकाबले? हाँ बिल्कुल। जैसे अदर कंपनियों में मैं एक बात कहना चाहूँ, जैसे किसी कंपनी को मैं वो नहीं नाम तो लेना ही है सर, नहीं हम लोग पकड़ में आ जाएंगे दोनों लोग। बाकी मार्केट में जो हमने रेट लिया अलग अलग कंपनियों से कोटेशन लिए, उसके बनिस्बत हमारी जो अपना एक्सपीरियंस है जी, आपने भी लिया हमने भी लिया, लेकिन उन सब चीज़ों में हमें एक चीज़ नजर आई कि रेट का बहुत अंतर है। इस मार्केट में लोगों को जानकारी नहीं है, जानकारी नहीं है। जानकारी के अभाव से बहुत से नए फार्मिंग जो करना चाह रहे हैं, जो लोग करना चाहते हैं, जिन सोचते हैं, क्योंकि ये एक आम मार्केट नहीं है इसकी। राइट इसकी एक आम मार्केट नहीं है। जैसे किसी भी जाके मार्केट में जाएं, कोई सौदा लेते हैं, सामान लेते हैं, वो चीजें मिल जाती हैं आम तरीके। इसका इक्विपमेंट हर जगह नहीं मिलता है, तो ज्यादातर मोस्टली ये हरियाणा से ही हम लोग परचेस करते हैं। कुछ डिस्ट्रिक्ट में हरियाणा में ये काम होता है, तो वहीं से हमने डायरेक्ट अपने आप में टाई अप किया, तो जाके हमको बहुत डिफरेंस मिला। एग्जैक्टली, मतलब ये पॉइंट है। एक बहुत बारीक बात सुनो, एक चीज बताना चाहेंगे। जैसे बहुत सारे लोग ये क्लेम कर रहे हैं मैं ना इतने सस्ते में दे दूंगा, उतने सस्ते में दे दूंगा। अक्सर मैंने ये चीज देखी है, लोग हमेशा फंस जा रहे हैं, ठीक है। फंस जा रहे हैं किस तरीके से? फिर डाउन होती है क्वालिटी, ठीक है। आप ये वायर देखिए, ये वायर देखिए, ठीक है, सारा एसएस का वायर पड़ा हुआ है, सब एसएस का, ठीक है, सब एसएस का वायर है। और ये 3 mm का वायर है शायद, है ना? और हाँ, 3 mm का वायर है, ये एसएस का वायर। हाँ, जितना भी इक्विपमेंट है इसमें, लोग कहते हैं ना हम सामान इतना सस्ता, इससे भी सस्ता दे सकते हैं, मिल जाएगा मार्केट में, लेकिन उसकी क्वालिटी, उसकी गारंटी नहीं। लेकिन इसमें सस्ता है, साथ साथ में हमारे पास ऑन पेपर रिटर्न में हमारे पास गारंटी भी है, गारंटी इक्विपमेंट की। अच्छा, गारंटी के साथ साथ एक चीज शायद आपको मतलब जहाँ से आपने परचेज किया उनके बारे में कई हम भी बहुत विशेष बात सुने हैं कि सर्विस के मामले में बहुत अच्छे हैं। हाँ, सर्विस में जैसे मैं आपको बताऊं, अभी तक हमारा एक्सपीरियंस ये रहा है, जैसे इंस्टॉलेशन शुरू हुआ हमारे इक्विपमेंट का, जब उनको कॉल पे हमने बात करना चाहिए तो पूरा समय देते हैं फोन पे, और जो भी चीजें हैं फोन से डिस्कस करके, एवं यहाँ तक की है वीडियो कॉल पे भी चीजें। आप तो मिले हैं शायद उनसे? हाँ, मैं मिला हूँ। अच्छा, बिल्कुल मिला हूँ। और मिलने के बाद मैंने मिला तो बहुत लोगों से वहाँ पे,
मिलने के बाद एक चीज नजर आई कि इंसान एक साथ साथ ये व्यापार तो करता है, व्यापार के साथ साथ एक रिलेशन भी मेंटेन करता है, और रिलेशन होता है विश्वास पे। तो वो विश्वास उनके साथ हमें जो नजर आया, बाकी लोगों के साथ ये चीजें नजर आई। प्रोफेशनल लोग थे, प्रोफेशनल के साथ यहाँ विश्वास भी था, तो वो चीजें हमको मिली। तो उस हिसाब से हमारा कंफर्ट ये है कि इजिली हमें हमारी बातचीत हो जाना, हमको कोई भी चीजें कंसर्न करना है तुरंत हमसे बातचीत हो जाती है। बहुत बढ़िया, ये सब चीजें बड़ी मैटर करती हैं आजकल। मैंने बड़ी बड़ी कंपनियों के बारे में ये चीज देखी है सर, मैं अपना एक्सपीरियंस बता दूं। उसका मैं कारण बता रहा हूं आपको, ये जो चीज आप जो कहना चाह रहे हैं उसका जवाब मैं देता हूँ। उसका जैसे एक चीज है, जैसे एक तो फार्मिंग में लोगों का एक्सपीरियंस नहीं है, ठीक है। अब लोग नया पैसा इन्वेस्ट करते हैं, अपनी एक बड़ी पूंजी लगती है, राइट, ठीक है, बड़ी मेहनत का पैसा होता है, बड़ी पूंजी लगती है, और उसके बाद भी चीजें लोकल इंसान को मिल जाए, जानकारी ना हो, अभाव होता है जानकारी का, तो सही जगह पे सही समय पे नहीं पहुंच पाते। तो ये चीजें हैं कि क्वालिटी में कोई भी कंप्रोमाइज नहीं है, और रेट में कंप्रोमाइज हमारे साथ हुआ है, हमने देखा है हमारे साथ। हाँ, बहुत सारी चीजों में हमने देखा। अब बात आती है कंपनी की। किसी कंपनी के साथ अगर हम बात करें, ये तो हमने कोई थर्ड पार्टी नहीं है, कुछ नहीं, डायरेक्ट हमारी बात कंपनी से और डायरेक्ट ऑनर से हमारी बातचीत होने के बाद हमने किया। अब हुआ क्या, जैसे हमने एक दो इक्विपमेंट किसी दूसरी कंपनी से लिए, अच्छा, ठीक है। अब उससे क्या हुआ कि साथ में अचानक से उस इक्विपमेंट में प्रॉब्लम आ गई। फॉर एग्जांपल ऐसे मान लेते हैं हमने एग्जॉस्ट फैन लिया किसी से। अब एग्जॉस्ट फैन हमने लिए तो सारे एग्जॉस्ट फैन एक साथ हमारे बंद हो गए, जल गए। अब जल गए, अब हमने जहाँ से लिए वहाँ हमने कंप्लेन किया, और कंप्लेन करने के बाद बोलते हैं ठीक है आपकी कंप्लेन रजिस्टर्ड हो गई, आपको बताते हैं। अब हम बाया वहाँ पीछे चल रहे, अब हमारा फार्म रन है, चल रहा है, अब मुझे तुरंत कंप्लेन है और मेरे तुरंत सॉल्यूशन होना चाहिए। राइट। अब मुझे वेट करना पड़ रहा है कि हम बताते हैं आपकी कंप्लेन रजिस्टर्ड हो गई है, फिर आगे चीजें वो सर्कुलेट होती हैं। बड़ा प्रॉब्लम। वहाँ एक प्लेटफॉर्म के थ्रू जाना पड़ता है, एक चैनल है। राइट। अब हम फार्मर को एक चैनल नहीं चाहिए, फार्मर को तुरंत सोल्यूशन चाहिए। हाँ, क्योंकि ये लाइव स्टॉक का मामला है, और जरा सी देरी भी आपके लिए भारी पड़ सकती है। सिंपल बात है कंपनियों के साथ। मतलब ये अगेन प्रोसेस एक्चुअली होता क्या है, जैसे अभी हम आप जो है कंपनी के डायरेक्ट ओनर से जुड़े हुए हैं, हम लोग डायरेक्ट फोन करके बोलते हैं अरे यार ऐसी दिक्कत आ रही है, वो कहते हैं ठीक है हम रिजॉल्व करते हैं इसको, दैट्स इट। कोई चैनल नहीं बीच में। वहाँ क्या है, इम्प्लॉयज बाध्य हैं इस चीज को लेके, ठीक है, वो भी उससे ज्यादा जा नहीं सकते, जो आपके टच में वो उससे ज्यादा जा नहीं सकते कि ठीक है आपने कंप्लेंट डाली है, आगे बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये ना प्रोसेस बहुत लंबा हो जाता है, और फिर जाते जाते जैसे हम किसी आपसे डायरेक्ट बात कर रहे हैं तो इसका इम्पैक्ट अलग होता है, हम बायाज बात कर रहे हैं उसका इम्पैक्ट अलग होता है। सलमान भाई ने किस तरीके से जाके उस बात को लिया है, कितनी जल्दी रिजॉल्व करना है उनको, वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा। वो आई है बायाज से, अब वो कितने चैनल से जाके आप तक पहुंची वो भी नहीं पता है, राइट। तो ये सारी चीजें रहती हैं। अच्छा, तो ये मतलब ये वाला जो कॉन्सेप्ट है रस्सी वाला, ये भी आपने फॉलो किया, ये हमने भी फॉलो किया हुआ है, ठीक है। ये देखिए कितना टाइट एकदम रस्सी है, एकदम सीधी इंसुलेशन। कुछ लोगों ने हमें एडवाइस किया था वायर का, तार का। हाँ जी, तो टायर का 2-3 कारण है इसका, जो मेरा अपना ऑब्जर्वेशन है उसमें ये है, जैसे एक तो वायर में जंजाल बहुत जल्दी आती है, बहुत जल्दी आती है। दूसरा इस पे इम्पैक्ट पड़ने लगता है, बिल्कुल आता है पड़ना। दूसरी बात एक और बड़ा कारण है, जैसे इनकेस कभी भी इमरजेंसी में अगर कोई इलेक्ट्रिसिटी शॉर्ट सर्किट होता है तो इसमें कभी करंट कभी आने का डर है, आएगा, बिल्कुल आएगा, ठीक है। इस इंसुलेशन में आपका करंट आएगा। हाँ, एग्जैक्टली। तो इस वजह से ये चीज बहुत इसमें अच्छा, एक कॉस्ट इफेक्टिव है, इसमें टाइट करने में बहुत आसानी रहती है। इसको जैसे बांधने के लिए, जैसे आप पीछे दिखाइए इधर, क्योंकि ये यहाँ पर इसका जो है तो पूरा मजबूती के साथ इसको टाइट किया गया हुआ है, और जगह जगह हम इसमें कर सकते हैं, वरना तार से कहीं ना कहीं हमको काटना पड़ता है। ये चीजें इसकी। तो ये सलमान भाई ये टाइटनेस में, और एक तो अगर आपका ये टूट जाता है, राइट, तार को चेंज करना एक बहुत बड़ा चैलेंज है, रस्सी को चेंज करना कोई चैलेंज नहीं है। दूसरी बात डालने में रस्सी और तार में कॉस्टिंग का भी फर्क है, बहुत फर्क है जी, बहुत फर्क है। और कॉस्टिंग का फर्क के साथ 60 का रेशियो है, राइट। बट हमारे लिए सबसे बड़ा मैटर यही करता है कि जहाँ पे बचे वहाँ पे बचा लो, और पैसा भी बचाया इस चीजों में।
तो इसके मुकाबले हमें, और ये इजी हमें बहुत अवेलेबल मिल जाता है बहुत मार्केट में। अच्छा हाँ, ये तो अपने हर लोकल मार्केट में ये अवेलेबल है, क्योंकि इसका चलन बहुत ज़्यादा हो चुका है अभी। अच्छा, कितने गेट लगाए वहाँ से यहाँ तक? 7 गेट। 7 गेट लगाए। हाँ, लोडिंग में आराम रहेगी लोडिंग में आपके। बहुत आराम रहती है, और कोई भी इमरजेंसी कोई होता है तो हर फार्म में दौड़ के नहीं जा सकते हैं। हाँ राइट राइट। तो वहाँ से आप इमरजेंसी एग्जिट भी है हमारा लास्ट में 2 स्पैन के पास में। तो कितने फीडर लाइन और कितने निपल लाइन है आपके में? हमारे पास 5 निपल लाइन है अच्छा, और 4 फीडर लाइन है। अरे तो बहुत अच्छा है, काफ़ी अच्छा स्ट्रक्चर है, काफ़ी इजीली दाना और पानी अवेलेबल होगा हर बच्चे को। कोशिश तो यही है। हाँ नहीं अच्छा होगा, उम्मीद करते हैं। बाकी कहीं ज़रूरत पड़ती तो आपसे भी गाइडेंस ले लेते हैं। नहीं हमेशा एक्सपीरियंस को शेयर करते रहते हैं। हाँ, हम आपसे भी और आप हमसे भी। यही हमारे यूट्यूब चैनल का पर्पज यही है सिर्फ, हाँ। कि सबके पास में एक्सेस होना चाहिए कि फार्म को बनाना किस तरीके से। बिल्कुल बहुत बड़ा काम नहीं है, मतलब इसकी जो हाइप बनी है, कॉर्पोरेट सिस्टम बना दिया। हाँ, इसको जो इसकी जो हाइप दी गई है कि इसको बनाने के लिए फलानी चीजें ढाकी चीजें, मतलब इतना कॉम्प्लेक्स कर दिया है। जी। आप इसको देखें तो बिल्कुल स्ट्रेट है, बहुत इजीली अवेलेबल है हर चीज, ठीक है, इजीली अवेलेबल है। बस मतलब आप गलत जगह कहीं जाके ना फंसे, हाँ, ये आप हाँ इसके लिए राय मशवरा आप ले सकते हैं, ठीक है। बाकी गलत जगह ना फंसे, क्योंकि गलत जगह फंसने का मतलब है आपका एक तो पैसा जाएगा, ऊपर से आपकी फार्मिंग में बहुत इम्पैक्ट आएगा बाद में। चीज़ों को लेके आप बहुत परेशान रहेंगे, कंसर्न रहेंगे। तो अच्छी जगह पे सलाह लें, जो भी हो, मतलब आप जहाँ से भी बनवाएं या जहाँ भी चीज़ें लें, बहुत ठोक बजा के लें। कुल मिला के ये हॉपर काफ़ी बड़े बड़े हैं आपके। जी। कितना दाना आ जाएगा? तो आई थिंक 1 कुंटल दाना आता है पूरा। हाँ, ये हमारे वाले हॉपर है ना, जो बड़े वाले लगे थे। हाँ जी, काफ़ी बड़ा हॉपर है इनका। देखिए इसमें 1.5 कुंटल का दाना कम से कम वो नहीं करना पड़ा, डंप नहीं करना पड़ेगा। हाँ, कम से कम एटलीस्ट समय के लिए आपका कंटिन्यूसली चलता रहेगा। बड़े होने के बाद कम से कम 2-3 घंटा दाना तो चलेगा ही इसमें। जी। हाँ सही है, बिल्कुल फिट है सर। हाँ, ये पैनल लगा हुआ है फ्रंट पे ही, ठीक है। कितने पॉइंट का पैनल है ये? 2, 4, 6, 2, 8, 10 पैनल। 10 मतलब 8 फैन जी। और आपका एक मोटर है, एक फ्री है, एक एक्स्ट्रा है। एक फ्री है। अच्छा जी, बढ़िया है। आइए बाहर चलते हैं। ये ओपन वाले हैं, अब ये सारे चल रहे हैं। और ये पीछे साइड में, बैक साइड में देखो, ये ड्रिंकिंग सिस्टम के लिए पानी की टंकी रखी हुई है, उसके ऊपर स्टैंड के ऊपर रखा हुआ है। ये पूरा जनरेटर का सेटअप आएगा यहाँ पे, बिजली कंट्रोल का सारा चीज़ें। ये टैंक है, सामने फीडर रूम पे, वो क्या नाम, ये फीडिंग स्टोर। हाँ, फीडिंग स्टोर रूम है। तो यहाँ पे जंक्शन बनाया हुआ है लाइटिंग का पूरा, ठीक है। काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है आपके आसपास। हाँ, जरा पीछे कैमरा घुमाइए, पूरा एकदम हरियाली दिखाइए। सही है, बच्चे तो आपके वैसे खुश रहेंगे, अगर इसी फार्म ना भी होता तब भी, आई थिंक, है ना। मौसम का तो असल मजा हम ही आपको बोलेंगे इस तरीके से। बहुत बढ़िया मौसम के साथ साथ में हरियाली की मजा लीजिए यहाँ पे, बहुत खूब। ये पुराने वाले सेटअप आपके कैसे चल रहे हैं? सही चल रहे हैं? ये बहुत अच्छे चल रहे हैं। हाँ, इसमें वो होता है। इसकी क्या कॉस्टिंग है नोमान भाई? ये कितने बाई कितने के हैं? 160 बाई 160 बाई 30 के। और मतलब अगर कोई ओपन फार्मिंग करना चाहे तो लगभग एस्टिमेटेड कितना खर्चा आता है 160 बाई 30 में? 160 बाई 30 में एक्चुअली एक्यूरेट फार्म का तो नहीं बनाया, क्योंकि एक साथ 4 बनाए थे, एक बार 2 बनाए थे। अप्रोक्सीमेट मतलब 2 में एक मतलब लगभग 10,000 स्क्वायर फीट में 12-13 लाख रुपए। 12-13 लाख बहुत सही है। मतलब अगर कोई मतलब छोटे दर्जे का किसान है, अगर मतलब नहीं मतलब कोई करना चाहे तो बहुत आराम से कर सकता है। 6 लाख रुपए खर्चा आ रहा है। 6 लाख रुपए। हाँ, 6 लाख। बहुत सही है। मतलब 6 लाख रुपए में आपकी लगभग इनकम 40-50 हज़ार रुपए, 3500 बच्चा आ जाता है 6 लाख रुपए में। बहुत सही है यार। मतलब अगर कोई आदमी छोटे स्तर का है, अगर 6 लाख रुपए इन्वेस्ट करके करना चाहेगा तो। अच्छा, इसमें कितना इन्वेस्टमेंट हुआ आपका? आइए, आपने नहीं बताया। इसमें इन्वेस्टमेंट अभी चल रहा है, अभी फाइनल वो नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि 40 क्रॉस मैक्स टू मैक्स। हाँ 40 35 तो ऊपर निकलेगा। 35 के ऊपर, 40 के नीचे, मतलब अराउंड 35 to 40। काफी चीप बनाया आप। हाँ, हमसे भी चीप ले गए आपको। इसमें 2-3 चीजें हैं, जैसे एक इक्विपमेंट जो है, अगर हम वाया किसी से परचेस करते हैं तो ये चीजें हमें कॉस्टिंग ज्यादा ऑब्वियसली ज्यादा ये चीजें हमने अपने आप की। और दूसरा ये है कंस्ट्रक्शन साइड का जो है हमारा अपना खुद का वो था, और हमने लेबरी पे बनवाया जाता था, किसी को कोई ठेका नहीं है, खुद ही बना डाले कुल मिला के। ये बात है। अच्छा, चलिए सही है। अगर कोई बनाने वाला होगा तो आपको ठेका दिलवा देंगे हम आपको। उसका भी इसी तरीके से बना दीजिएगा, है ना।
चलो नहीं, लेबर अपने पास है, बिल्डर है अपने पास, जो पूरा टीन सेट वगैरह डाल के देते हैं पूरा। अच्छा। और क्या कहते हैं, सारा बहुत अच्छा काम किया अभी तक। हमारे जितने भी 6 फार्म है उसी ने बनाए। अरे वाह। वसीम नाम है, हाँ तो उन्होंने 6 फार्म बनाया। पूरा बिल्डिंग का काम भी पूरा उन्होंने किया और बहुत सेटिस्फैक्ट्री काम है हमारा। अरे। हम सेटिस्फाई हैं, पूरा हमारे घर की तरह काम किया है पूरा। बढ़िया है उन्होंने सर, बनाया। काफी मतलब उसमें बिंच मशीन वगैरह लगा रखी है आपने ओपन वाले में? सभी में लगी है। तो बढ़िया है सर, आपका पहले से सिस्टमेटिक हिसाब किताब है। हाँ, उसको भी कुछ चेंज करने का सोच रहे हैं, मतलब कुछ उसको भी बदलने। एक्सप्लोर करेंगे, उसको भी इसी में कन्वर्ट कर देंगे, क्योंकि चौड़ाई तो नहीं। थोड़ा सा हाइब्रिड टाइप का बना लीजिए, तो उसको भी 1-2 फेंडर बाकी, हाँ, ताकि गर्मी से भी बच सके और ओपन फार्मिंग भी अच्छे से हो सके। कोशिश यही है कि हमने हमारा उसमें एक दो वो फैन बड़े वाले लगे हुए हैं उसमें भी गर्मियों का मतलब, लेकिन इतना काम नहीं हो पा रहा है। और कुछ उसमें करते हैं, थोड़ा सा मतलब बजट के बाहर जाएगा, लेकिन हाँ मतलब आप लगा सकते हैं उसको। सही है, बहुत बहुत मुबारक हो आपको फिलहाल के लिए। आपको नौमान भाई आपको बहुत बहुत मुबारक हो, धन्यवाद। तो देखा आपने, ये है सलमान भाई, नौमान भाई, दोनों मिलकर भाई फार्म चला रहे हैं और नया फार्म है इनका बना हुआ है। बाकी अगले फार्म में मिलते हैं, जो भी बन के तैयार होगा वहाँ पहुँचेंगे उनको हरने के लिए, उनको परेशान करने के लिए। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका टाइम देने